हेलो दोस्तों, आयुष चिकित्सक चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त डॉक्टर शहरियार। आज जो टॉपिक लेकर आया हूँ वो है जिसको माइग्रेन होता है या साइनोसाइटिस है, बार बार जुकाम आता है, खांसी होती है, राइनाइटिस है, तो इसका बहुत ही शानदार नुस्खा लेकर आया हूँ मैं। और आप घर पे बना सकते हैं। यूनानी का नुस्खा बहुत अच्छा है, आप घर पे बना सकते हैं। ये जो नुस्खा है वो हमारी मम्मी, दादी और परदादी के टाइम से जो है ना, इसको नुस्खे को इस्तेमाल करते आ रहे हैं। तो ये जो मैं नुस्खा लेकर आया हूँ बहुत अच्छा नुस्खा है। किसी को सर में दर्द रहता है, दिमाग की कमजोरी है और दिमाग बोलते हैं कि सर मेरा डगर डगर हिलता है, सर दुखता है, सर में दर्द रहता है और माइग्रेन का दर्द हो जाता है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। आपको नुस्खे में करना कुछ नहीं है, एक लेना है, ये लिया है नारियल, गोला लिया है साबुत, और साबुत गोले को जो है इसको काट लेना है थोड़ा। ये मैंने काट के रखा है, ये इस तरह से काट लेना है। और ये करीब जो है 200 ग्राम के करीब का गोला है। ये 200 ग्राम से थोड़ा सा कम है, पर 200 ग्राम का जितना आप चाहो इसके हिसाब से बना लेना। और ये ली है खसखस, ये खसखस है, और ये लिए है बादाम। तो दोस्तों अब इसको बिल्कुल बहुत आसान तरीका है, बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे जो है ना जो परेशान है उन तक ये वीडियो पहुंच जाए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों ये जो खसखस ली है इसको हमें इसमें डाल लेनी है। जो हमने गोला काटा है ये इस तरह से काटना है कि जिससे गोला जो है ना जहाँ जिस साइड से टिक जाए और वो ऊपर वाला हिस्सा उस पर काटना है। अगर हम इसको यूं करते हैं तो ये जो है ना ये नहीं बैठ रहा, और इधर से करते हैं तो ये भी नहीं बैठ पाएगा। इसको गोले को पहले धो लेना साबुत को, फिर धोने के बाद में कट लगाना है। ये मैं इसमें खसखस डालता हूं, लगभग 50 ग्राम के करीब आपको खसखस लेनी है। ये मैंने इसमें खसखस भर दी अंदर। ये इसके अंदर खसखस भर दी, और जो ये हमारे बादाम थे ये भी हम इसके अंदर भर देते हैं। लगभग 50 ग्राम के करीब आप बादाम ले लो, थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हो। और दोस्तों इसको जो है हम बंद कर देते हैं इस तरह से। और हमें लेना है 1 किलो दूध। 1 किलो दूध लिया है, इसमें पानी नहीं डाला है बिल्कुल। 1 किलो दूध लेने के बाद में इस गोले को हमें इसके अंदर रख देना है। दूध इतना रहे बर्तन में कि जो हमने ये कट लगाया है जिधर से भरा है ये ऊपर रहे, ये इसमें डूबना नहीं चाहिए। देखते हैं डूबता है नहीं डूबता है। ये हमारा बच गया। तो अब इसको जो है ना इसमें दूध में रख के अब हम इसको देखें आगे। तो दोस्तों ये जो है ना हम अब इसको जो है पकाते हैं। इसको हमें आंच पे रख के, चूल्हे पर रख के इसको पकाना है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। इसमें क्या क्या करना है मैं आपको पूरा वीडियो आराम से दिखाऊंगा बिल्कुल। देखो इसमें जो है ना इसको खोल के ही पकाना है। इसको जो मलाई आते रहे उसको हटाते रहो जिससे उबाल ना आए। जब उबाल आने लगे तो फिर इसका जो है ना मीडियम स्लो पे चलाना है। फिर इसको इस तरह से चलाते रहेंगे जिससे
एक तो दूध इसके अंदर नहीं जाएगा और जिससे ये अच्छी तरह से पकता भी रहेगा। तो ये जो है देखो, इसको खूब अच्छे से इसको पका लेंगे, बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा जैसे खोआ होता है मावे की तरह। तो इसको हम इस तरह से अभी और पकाना है। अभी गाढ़ा कम हुआ है, कम से कम 1 घंटे तक इसको इसी तरह से पकाना है। तो दोस्तों देखो, ये जो है ना हमने इसको पका लिया है और इसको जो है ना आप इसको खोलते हैं देखो, और इसको काट लेते हैं। इसको ये हमने इसके खसखस और वो इसके अंदर करके पकाए हैं और ये बहुत अच्छे से पक गए हैं। गोले के भी हमें टुकड़े कर लेने हैं इसके। और किसी को जो है ना साइनस की दिक्कत है, सर दर्द है, माइग्रेन है बहुत टाइम से, कितना ही पुराना माइग्रेन हो, तो उसके लिए बहुत ही शानदार दवाई है ये। जुखाम खांसी है, बार बार जुखाम होता हो, तो ये हमने इसके बारीक बारीक पीस बना लिए हैं इस तरह से। और इसमें हमें जो है ना 2 चीज़ें और ऐड करनी है। एक तो हमें ये लेनी है, इसे दखनी मिर्च भी बोलते हैं, सफ़ेद मिर्ची भी बोलते हैं। ये करीब 3 चम्मच लेनी है मेरे को। ये आँखों के लिए बहुत ही शानदार काम करती हैं, आँखों की रोशनी के लिए। और आँख किसी की कोई प्रॉब्लम है आँखों की तो उसमें बहुत अच्छा काम करती है। किसी का तौर कम हो रहा है तो उसके लिए भी बहुत बढ़िया काम करती है ये। तो ये 3 चम्मच हमने दखनी मिर्च ली है। और इसमें जो है आप या तो धागे वाली मिश्री लेनी है आपको, और वरना बूरा भी मिला सकते हैं। अब इसको जो है ना या तो मिक्सी में इसको करना है या फिर हवन दस्ते में करना है, इमाम दस्ते में। मैं इसको इमाम दस्ते में कूटूँगा क्योंकि इमाम दस्ते की कुटी हुई जो है ना बहुत अच्छी रहती है। और ये सारी चीज़ें डाल के इमाम दस्ते में ये कूट लेनी है। अगर आपको धागे वाली मिश्री लेनी है तो उसका धागा निकाल के इसके साथ में डाल लें, वरना जो है ना बूरा भी आप इसमें मिला के डाल सकते हैं। तो इसको अभी कूट लेते हैं हम।